वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। यह किसान क्राफ्ट का चैन सॉ मशीन है, 58 सीसी चैन सॉ मशीन। दोस्तों यह चैन सॉ मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। कस्टमर ने मुझे बताया यह मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। सबसे पहले हम फ्यूल टैंक में फ्यूल चेक करेंगे। फ्यूल टैंक का कैप खोलकर हम फ्यूल चेक करेंगे। दोस्तों किसी भी मशीन को स्टार्ट करने से पहले पेट्रोल टैंक में पेट्रोल चेक करना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप देख सकते हैं पेट्रोल टैंक में पेट्रोल भरा हुआ है, फ्यूल टैंक में फ्यूल भरा हुआ है। यह चैन सॉ 2 स्ट्रोक इंजन है। पेट्रोल के साथ में टूटी ऑयल मिक्स करना है। 1 लीटर पेट्रोल में 40 ml टूटी ऑयल, हाफ लीटर पेट्रोल में 20 ml टूटी ऑयल। रिकॉइल स्टार्टर का रॉप टूटा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। रिकॉइल स्टार्टर का रस्सी टूटा हुआ है। रिकॉइल स्टार्टर को खोलकर हम बाहर निकालेंगे और चेक करेंगे। स्टार्ट रॉप एंड स्प्रिंग दोनों को हम चेक करेंगे। रिकॉइल स्टार्टर खोलकर बाहर निकालेंगे। रिकॉइल स्टार्टर खोलना बहुत ही आसान है। 4 mm का 4 एलेंकी बोल्ट खोलना है। 4 mm एलेंकी लेकर 4 एलेंकी बोल्ट खोलकर बाहर निकालेंगे तो रिकॉइल स्टार्टर बाहर आ जाएगा। देखिए यह है रिकॉइल स्टार्टर। स्टार्ट रील को हम इस तरह से घुमाकर चेक करेंगे, लेफ्ट एंड राइट। जैसा कि आप देख सकते हैं स्टार्ट रील बिल्कुल फ्री हो गया है। स्टार्ट रील स्प्रिंग में लॉक नहीं हो रहा है। स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोलकर हम बाहर निकालेंगे स्टार्ट रील, स्टार्टर रॉप एंड स्प्रिंग, ये सभी को हम चेक करेंगे। देखिए स्टार्ट रील में आपको 4 घाट दिख रहा है। ये फ्लाईव्हील को लॉक करता है, तो हम इसे अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। यह स्टार्ट रील बिल्कुल सही है। अगर स्टार्ट रील डैमेज रहेगा तो आपका स्टार्टर वर्क नहीं करेगा, स्टार्टर बिल्कुल फ्री हो जाएगा। स्टार्ट रील बिल्कुल सही है। अब हम स्प्रिंग को चेक करेंगे और रॉप को चेक करेंगे। इसके अंदर में रस्सी होता है तो उस रस्सी को भी हम चेक करेंगे। प्लग रेंज की मदद से हमने स्क्रू को खोल दिया है और ये देखिए स्टार्ट रील हमारा खुल चुका है। अब हम स्प्रिंग को चेक करेंगे। दोस्तों ये रिकॉइल स्टार्टर में 2 स्प्रिंग लगा हुआ है। ये हार्ड वाला स्प्रिंग है और ये स्प्रिंग थोड़ा मोटा होता है, तो हम स्प्रिंग को अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। देखिए स्प्रिंग को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। स्प्रिंग टूटा हुआ डैमेज नहीं होना चाहिए। ये हार्ड मोटा वाला स्प्रिंग बिल्कुल सही है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यह स्प्रिंग बिल्कुल सही है। ये हार्ड वाला स्प्रिंग आपके मशीन का टूटा हुआ रहेगा तो रिकॉइल स्टार्टर फ्री हो जाएगा, वर्क नहीं करेगा रिकॉइल स्टार्टर। जब भी आपके मशीन का रिकॉइल स्टार्टर फ्री हो जाए तो आपको चेक करना है, जिस तरह से मैं चेक कर रहा हूँ। देखिए पतला वाला स्प्रिंग, सॉफ्ट वाला स्प्रिंग इसी जगह पर लॉक होता है। यह बिल्कुल सही होना चाहिए और ये बिल्कुल सही है। हमने दोनों साइड से चेक कर लिया है। देखिए सॉफ्ट वाला स्प्रिंग इसी जगह पर लॉक होता है। आपके मशीन का रिकॉइल स्टार्टर का स्प्रिंग टूटा हुआ है तो आप स्प्रिंग को भी चेंज कर सकते हैं। स्प्रिंग चेंज करने से आपका रिकॉइल स्टार्टर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब मैं आपको सॉफ्ट वाला स्प्रिंग दिखा देता हूं। तो ये देखिए ये है पतला वाला सॉफ्ट वाला स्प्रिंग। तो दोस्तों यह सॉफ्ट वाला स्प्रिंग को भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। स्प्रिंग डैमेज लग रहा है, टूटा हुआ है, तो आप इसे चेंज कीजिए, न्यू स्प्रिंग लगाइए, स्टार्टर बिल्कुल सही हो जाएगा। यह सॉफ्ट वाला स्प्रिंग बिल्कुल सही है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यह पतला वाला सॉफ्ट स्प्रिंग बिल्कुल सही है। यह रिकॉइल स्टार्टर का स्प्रिंग डैमेज नहीं है। सॉफ्ट वाला और हार्ड वाला दोनों स्प्रिंग बिल्कुल सही है। स्टार्टर का जो रॉप है वो टूटा हुआ है। यह रिकॉइल स्टार्टर का रॉप चेंज करने से रिकॉइल स्टार्टर बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों हमारे पास यह रिकॉइल स्टार्टर का रॉप अभी नहीं है। स्टार्टर का रस्सी अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों मैं इस मशीन में न्यू रिकॉइल स्टार्टर लगाऊंगा और चेक करूंगा मशीन में क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। दोस्तों जब भी आप रिकॉइल स्टार्टर को फिट करें, स्टार्टर लगाकर रॉप आपको इस तरह से 3-4 बार खींचना है। 3 से 4 बार रिकॉइल स्टार्टर का रॉप खींचेंगे तो रिकॉइल स्टार्टर सही लग जाएगा और सही बैठ जाएगा। रिकॉइल स्टार्टर का रॉप खींचने पर फ्लाईव्हील घूमना चाहिए। रॉप खींचने पर फ्लाईव्हील घूम रहा है मतलब आपका स्टार्टर बिल्कुल सही बैठ गया है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं रिकॉइल स्टार्टर को टाइट करने के लिए 4 एलेंकी बोल्ट लगाना पड़ता है। किसी एक एलेंकी बोल्ट को लगाकर फुल टाइट ना करें। सभी एलेंकी बोल्ट पहले आपको फंसाना है, उसके बाद चारों एलेंकी बोल्ट को आपको एक बराबर टाइट करना है। न्यू रिकॉइल स्टार्टर इस मशीन में हमने लगा दिया है। चलिए अब हम मशीन को स्टार्ट करके चेक करेंगे यह मशीन में क्या प्रॉब्लम है। स्विच ऑन होना चाहिए। स्विच हमने पहले ऑन कर लिया है। रिकॉइल स्टार्टर खींचने पर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो चलिए हम मशीन को चौक में स्टार्ट करेंगे। ये है चौक लीवर। चौक लीवर को हम बाहर खींचेंगे तो मशीन चौक में हो जाएगा। अभी हमारा मशीन चौक में है। चौक में भी चैन सॉ मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है।
एयर फिल्टर का कैप लगा हुआ नहीं है तो मैं एयर फिल्टर को बाहर निकाल रहा हूँ। यह है एयर फिल्टर, जैसा कि आप देख सकते हैं। यह एयर फिल्टर में देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है, तो मैं इसे क्लीन करूंगा। एयर फिल्टर को मैं क्लीन करके लगाऊंगा। दोस्तों, एयर फिल्टर को हर 10 घंटे में आपको क्लीन करना चाहिए। स्पार्क प्लग से प्लग कैप खोलेंगे। प्लग कैप खोलने के बाद आपको स्पार्क प्लग का रेंच लेना है। स्पार्क प्लग का रेंच लेकर आप इस तरह से खोलिए स्पार्क प्लग को। प्लग रेंच की मदद से आप स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। बहुत ही आसान है स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालना। देखिए स्पार्क प्लग बाहर आ गया है। दोस्तों ये देखिए, ये है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग में गैप होता है तो गैप नहीं दिख रहा है मुझे। स्पार्क प्लग में बिल्कुल भी गैप नहीं है। स्पार्क प्लग पूरा सटा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। चलिए मैं आपको स्क्रू ड्राइवर की मदद से दिखा देता हूँ। ये देखिए, बिल्कुल भी गैप नहीं है, गैप सटा हुआ है। तो हम इसे स्क्रू ड्राइवर लेकर इसे ऊपर करेंगे। गैप होना बहुत ज़रूरी है स्पार्क प्लग में। इस तरह से गैप होना चाहिए। स्मॉल स्क्रू ड्राइवर लेकर आप इस तरह से गैप कर सकते हैं स्पार्क प्लग में। देखिए इस तरह से गैप होना चाहिए स्पार्क प्लग में। यह स्पार्क प्लग में बहुत ही ज़्यादा कार्बन लगा हुआ है, तो मैं कार्बन को क्लीन करूंगा। आपके मशीन का भी स्पार्क प्लग में कार्बन लगा हुआ है तो पहले आप कार्बन को क्लीन कीजिए। यह स्पार्क प्लग में जो कार्बन लगा हुआ है उस कार्बन को मैं बाद में क्लीन करूंगा। पहले मशीन को चेक करूंगा स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं पेट्रोल डाल रहा हूं पिस्टन में। सिलेंडर पिस्टन में पेट्रोल डालकर मैं मशीन को स्टार्ट करूंगा। सिलेंडर पिस्टन में पेट्रोल डालने के बाद आपको स्पार्क प्लग फिट करना है और स्पार्क प्लग को अच्छी तरह से टाइट कर देना है। प्लग कैप भी टाइट होना चाहिए। प्लग कैप को अच्छी तरह से टाइट कर दीजिए। आपका चैन सॉ मशीन में क्या प्रॉब्लम आ रहा है, इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, तो कमेंट बॉक्स में मुझे लिख कर बताइए आपके मशीन में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। मैं उसका आंसर दूंगा। चॉक लीवर बाहर है, अभी हमारा मशीन चौक में है। दोस्तों जैसा कि अभी आपने देखा, मशीन स्टार्ट होकर अचानक से ऑफ हो गया। पिस्टन सिलेंडर में पेट्रोल डालने के बाद मशीन एक बार स्टार्ट हो गया, अचानक से मशीन ऑफ हो गया। चलिए एक बार मैं फिर से स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालूंगा और करंट चेक करूंगा। स्पार्क प्लग में करंट चेक करने के लिए और आपको करंट दिखाने के लिए मैंने स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकाल लिया है। टॉप कवर को खोलकर हम बाहर निकालेंगे। टॉप कवर को खोलकर बाहर निकालने के लिए मैं 4 mm एलेंकी का इस्तेमाल करूंगा। 4 mm का एलेंकी लेकर टॉप कवर में लगा हुआ सभी एलेंकी बोल्ट को हम खोलकर बाहर निकालेंगे तो टॉप कवर बाहर आ जाएगा। क्या आपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। टॉप कवर खुल चुका है तो हम चॉक लीवर को बाहर निकालेंगे। चॉक लीवर कार्बोरेटर में लगा हुआ रहता है, तो देखिए कार्बोरेटर से आप इस तरह से चॉक लीवर को बाहर कीजिए। चॉक लीवर बाहर आ गया है। छोटा सा एक रबर बूस है तो हम इसे भी बाहर निकालेंगे। और स्पार्क प्लग में करंट चेक करने के लिए हमें स्पार्क प्लग को प्लग कैप में इस तरह से लगाना पड़ता है। स्पार्क प्लग को जब आप प्लग कैप में लगाएंगे तो स्पार्क प्लग जो है वो टाइट होना चाहिए, स्पार्क प्लग ढीला नहीं होना चाहिए। स्पार्क प्लग को इस तरह से सिलेंडर में रखना है। सिलेंडर के पास रखकर रिकॉइल स्टार्टर को जब आप खींचेंगे तो स्पार्क प्लग में करंट आने लगेगा। आपके चैन सॉ मशीन का स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आप स्पार्क प्लग को चेंज कीजिए। और अगर स्पार्क प्लग चेंज करने के बाद भी करंट नहीं आ रहा है तो आप इग्निशन कॉइल को चेक कीजिए और फ्लाईव्हील को चेक कीजिए। जैसा कि आपने देखा स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। यह स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। दोस्तों कई बार ऐसा हो चुका है, स्पार्क प्लग में करंट आता है तब भी मशीन स्टार्ट होकर ऑफ हो जाता है। करंट कम आने पर भी मशीन स्टार्ट होकर ऑफ हो जाता है। इसलिए मैं इस मशीन में एक न्यू स्पार्क प्लग लगाऊंगा। यह न्यू स्पार्क प्लग लगाकर मैं मशीन को स्टार्ट करके देखूंगा। न्यू स्पार्क प्लग का गैप देख सकते हैं, बिल्कुल सही है। दोस्तों हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं वीडियो और मशीन के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही ज़रूरी है। स्पार्क प्लग को जब भी आप अपने मशीन में फिट करें, प्लग कैप टाइट होना चाहिए। स्टार्ट नहीं हो रहा है। चॉक लीवर को खोलकर हमने बाहर निकाल दिया है।
चलिए मैं फिंगर के मदद से मशीन को चौक में करूँगा। ये देखिए इस तरह से आप मशीन को चौक में कर सकते हैं। अभी हमारा मशीन चौक में है। चलिए अभी हमारा मशीन चौक में है तो चौक में हम मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। यह चैनसॉ मशीन एक बार स्टार्ट होने के बाद दोबारा स्टार्ट नहीं हो रहा है। फिंगर की मदद से हम चौक को अंदर करेंगे। अभी हमारा मशीन चौक में नहीं है तो चलिए हम एक बार और स्टार्ट करके मशीन को देख लेते हैं। स्टार्ट नहीं हो रहा है तो चलिए हम आइडलिंग स्क्रू को 2 राउंड टाइट करेंगे। स्मॉल स्क्रू ड्राइवर लेकर हम आइडलिंग स्क्रू को 2 राउंड टाइट करूंगा। कार्बोरेटर में एक ऊपर में स्क्रू लगा हुआ है जिसमें स्प्रिंग लगा हुआ है। यह आइडलिंग स्क्रू को हमने 2 राउंड टाइट कर दिया है। चलिए फिर से हम मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। स्टार्ट नहीं हो रहा है तो चलिए हम 2 बार और टाइट करेंगे स्क्रू को। आइडलिंग स्क्रू को मैं 2 राउंड टाइट कर रहा हूं। पिस्टन सिलेंडर में पेट्रोल डालने के बाद हमने मशीन को स्टार्ट किया। मशीन एक बार स्टार्ट हुआ, स्टार्ट होकर मशीन अचानक से ऑफ हो गया। प्लास हमने ले लिया है। अब मैं फ्यूल पाइप को खोलकर बाहर निकालूंगा और फ्यूल चेक करूंगा। फ्यूल पाइप में फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा है, इसे भी चेक करना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि अभी आपने देखा फ्यूल पाइप निकालने पर फ्यूल आ रहा था। ये देखिए फ्यूल पाइप में हल्का हल्का फ्यूल आ रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। फ्यूल पाइप एंड फ्यूल फिल्टर ये दोनों हमारा सही है या नहीं है, इसके लिए हमें फ्यूल टैंक का कैप खोलना होगा और फ्यूल फिल्टर को बाहर निकालना होगा। फ्यूल पाइप एंड फ्यूल फिल्टर यह दोनों को मैं चेक करूंगा। प्लास की मदद से मैं फ्यूल टैंक का कैप खोल रहा हूं। फ्यूल टैंक का कैप खोलकर हम बाहर निकालेंगे और चेक करेंगे फ्यूल आना चाहिए फ्यूल पाइप में। फ्यूल पाइप एंड फ्यूल फिल्टर यह दोनों अगर सही रहेगा तो फ्यूल पाइप में पेट्रोल आएगा। चैनसॉ मशीन को हम डाउन करके चेक करेंगे। चैनसॉ को इस तरह से हम झुकाकर चेक करेंगे फ्यूल पाइप में फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्यूल पाइप में फ्यूल आ रहा है, पेट्रोल पाइप में पेट्रोल आ रहा है। इससे मुझे ये पता चला कि फ्यूल फिल्टर एंड फ्यूल पाइप यह दोनों बिल्कुल सही है। बट फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ फ्यूल फिल्टर को बाहर निकाल कर। फ्यूल फिल्टर को बाहर निकालने के लिए आपको एक वायर लेना है। वायर लेकर वायर को इस तरह से मोड़ना है। वायर बेंड करके फ्यूल टैंक के अंदर डालेंगे। पाइप को फंसाकर हम बाहर निकालेंगे तो फ्यूल फिल्टर बाहर आ जाएगा। देखिए यह है फ्यूल फिल्टर। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं फ्यूल फिल्टर को, यह फ्यूल फिल्टर देखने में बिल्कुल सही लग रहा है और न्यू लग रहा है। फ्यूल पाइप के अंदर मैं एलेंकी बोल्ट लगा रहा हूं। दोस्तों अगर आपका मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आपको फ्यूल फिल्टर चेक करना चाहिए। फ्यूल फिल्टर में डस्ट लगा हुआ रहेगा या ब्लॉक रहेगा या डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। यह फ्यूल फिल्टर बिल्कुल सही है और नया है जैसा कि आप देख सकते हैं। फ्यूल फिल्टर को बाहर निकालना बहुत आसान है। आप इस तरह से फ्यूल फिल्टर को बाहर खींचिएगा तो फ्यूल फिल्टर बाहर आ जाएगा। आपके मशीन का फ्यूल फिल्टर अगर डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए। एक न्यू फ्यूल फिल्टर आप अपने मशीन में लगाइए। अगर आपका कोई सवाल है, आप हमसे कुछ भी पूछना चाहते हैं, इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका आंसर दूंगा। फ्यूल पाइप से एलेंकी बोल्ट निकालने पर फ्यूल आ रहा है पाइप में। दोस्तों अब मैं कार्बोरेटर को खोलकर बाहर निकालूंगा एंड चेक करूंगा कार्बोरेटर, एयर फिल्टर एडेप्टर, मैनीफोल्ड फ्लैंज एंड मैनीफोल्ड, ये सभी को हम चेक करेंगे। इनमें से कोई भी डैमेज हो सकता है। दोस्तों जब तक हम डिटेल में चेक नहीं करेंगे ना, हमें कुछ भी पता नहीं चलेगा क्या ख़राब है। इसलिए हमें डिटेल में और बारीकी से चेक करना पड़ता है। जैसा कि मैंने आपको पहले चेक करके दिखाया, स्पार्क प्लग, फ्यूल पाइप एंड फ्यूल फिल्टर ये सब बिल्कुल सही है। दोस्तों एयर फिल्टर एडेप्टर में 2 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। यह दोनों एलेंकी बोल्ट को खोलकर हम बाहर निकालेंगे और एयर फिल्टर एडेप्टर को अच्छी तरह से हम चेक करेंगे। एयर फिल्टर एडेप्टर में डस्ट लगा हुआ है तो डस्ट को हम क्लीन करेंगे। देखिए दोस्तों ये है एयर फिल्टर एडेप्टर। यह एयर फिल्टर एडेप्टर को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। यह एयर फिल्टर एडेप्टर कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज नहीं होना चाहिए। यह एयर फिल्टर एडेप्टर बिल्कुल सही है, कहीं पर भी टूटा हुआ, फटा हुआ, डैमेज नहीं है। यह एयर फिल्टर एडेप्टर बिल्कुल सही है। आप अपने मशीन का अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। एयर फिल्टर एडेप्टर अगर डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा।
टूटा हुआ फटा हुआ डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा, इसलिए आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। कार्बोरेटर से हमने फ्यूल पाइप को बाहर निकाल दिया है। फिर से मैं फ्यूल पाइप में लगा रहा हूँ एलेंकी बोल्ट। फ्यूल पाइप से फ्यूल बाहर ना गिरे इसलिए मैंने एलेंकी बोल्ट फ्यूल पाइप में लगा दिया है। कार्बोरेटर में ऊपर में एयर पाइप लगा हुआ है, तो एयर पाइप को आप इस तरह से खींचकर बाहर निकालिए। एयर पाइप खुल चुका है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। एयर पाइप हमने खोल दिया है। अब मैं खोलने वाला हूँ एक्सीलेटर रड। एक्सीलेटर रड को आप इस तरह से आराम से निकाल सकते हैं। देखिए एक्सीलेटर रड यहाँ पर लगा हुआ रहता है कार्बोरेटर में। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर लगा हुआ रहता है एक्सीलेटर रड। देखिए यहाँ पर लगा हुआ रहता है एक्सीलेटर रड। फ्यूल पाइप एंड एक्सीलेटर रड यह सभी को खोलकर हमने बाहर निकाल दिया है। चलिए अब मैं आपको इस मशीन का कार्बोरेटर दिखा देता हूँ। और ये देखिए दोस्तों, ये है कार्बोरेटर। कार्बोरेटर में देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है। कार्बोरेटर में डस्ट लगा हुआ है, उसे मैं क्लीन करूंगा। पेट्रोल से वॉश करूंगा मैं कार्बोरेटर को। यह कार्बोरेटर को मैं पेट्रोल से वॉश करूंगा। दोस्तों कार्बोरेटर को देखने पर पता नहीं चलता है कार्बोरेटर डैमेज है या नहीं। अगर आपको लग रहा है कि आपके मशीन का कार्बोरेटर डैमेज है तो आप चेंज करके देख सकते हैं, नहीं तो इसे वॉश करके देख सकते हैं। मैं पहले इस मशीन में एक नया कार्बोरेटर लगाऊंगा। न्यू कार्बोरेटर लगाने पर मशीन स्टार्ट होगा तो मैं इस कार्बोरेटर को रिपेयरिंग करके लगाऊंगा। दोस्तों ये देखिए, ये है किसान क्राफ्ट कंपनी का कार्बोरेटर। यह कार्बोरेटर 58 सीसी का है। किसान क्राफ्ट कंपनी का कार्बोरेटर है ये न्यू कार्बोरेटर इस मशीन में लगाकर मैं मशीन को स्टार्ट करूंगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक किसान मशीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, क्योंकि मैं वीडियो और मशीन के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, इसलिए वीडियो पूरा एंड तक देखना बहुत ही जरूरी है। देखिए कार्बोरेटर फिट करना बहुत ही आसान है। 4 mm का 2 एलेंकी बोल्ट एयर फिल्टर एडेप्टर में इस तरह से आपको पहले लगाना है। दोनों एलेंकी बोल्ट को पहले आप इस तरह से फंसा लीजिए एयर फिल्टर एडेप्टर में। क्या आप घर बैठे ही खरीदना चाहते हैं चैनसो मशीन का स्पेयर पार्ट्स? मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा स्पेयर पार्ट्स कुरियर द्वारा। चैनसो मशीन का सभी स्पेयर पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल है। आप घर बैठे ही मंगवाना चाहते हैं स्पेयर पार्ट्स तो अभी कॉल कीजिए। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो मुझे व्हाट्सअप पर मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। देखिए एक्सीलेटर रड हमने लगा दिया है कार्बोरेटर में, जैसा कि आप देख सकते हैं। ऊपर में एक एयर पाइप है, तो एयर पाइप को मैं इस तरह से यहाँ पर लगाऊंगा। देखिए मैं एयर पाइप को लगा रहा हूँ। एयर पाइप लगाना है आपको इस तरह से। चलिए अब मैं लगाऊंगा फ्यूल पाइप। फ्यूल पाइप से फ्यूल बाहर ना आए इसलिए हमने एलेंकी बोल्ट लगा दिया था फ्यूल पाइप में। ये देखिए ये है फ्यूल पाइप। इस पाइप से पेट्रोल आता है। देखिए यह फ्यूल पाइप को लगाना बहुत ही आसान है। इस तरह से आपको फ्यूल पाइप लगाना है जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ। चलिए अब मैं आपको फिट करके दिखाऊंगा एयर फिल्टर एडेप्टर। एयर फिल्टर एडेप्टर फिट करना बहुत ही आसान है। देखिए इस तरह से आप एयर फिल्टर एडेप्टर को फिट कर सकते हैं। एयर फिल्टर एडेप्टर को टाइट करने के लिए आपको 2 एलेंकी बोल्ट मिलेगा। दोनों एलेंकी बोल्ट को आप टाइट कीजिए। एलेंकी बोल्ट को आप जब भी टाइट करें, किसी एक एलेंकी बोल्ट को पहले फुल टाइट ना करें, दोनों एलेंकी बोल्ट को एक बराबर टाइट करें। आप किस कंपनी का चैनसो मशीन यूज़ करते हैं, और अगर आपके चैनसो मशीन में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा। क्या आपका चैनसो मशीन स्टार्ट करते ही रेस हो जाता है, या स्टार्ट नहीं हो रहा है, मशीन पिकअप नहीं बना रहा है, फुल स्पीड में मशीन नहीं चल रहा है, एक्सीलेटर लेने पर मशीन अचानक से ऑफ हो जाता है? कमेंट कीजिए, मैं उसका आंसर दूंगा। दोस्तों न्यू कार्बोरेटर लगाने पर भी मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो चलिए हम मशीन को चौक में स्टार्ट करेंगे। चौक को हमने ऑन कर लिया है। देखिए चौक ऑन हो चुका है। अभी हमारा मशीन चौक में है, तो मशीन को हम चौक में स्टार्ट करेंगे। चौक लेकर हमने मशीन को स्टार्ट करने का कोशिश किया, बट मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। प्लग कैप को हमने खोलकर निकाल दिया है। अब मैं खोलूंगा स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग खोलकर मैं सिलेंडर में पेट्रोल डालूंगा। पेट्रोल डालकर मशीन को स्टार्ट करूंगा। स्पार्क प्लग को खोलना बहुत ही आसान है। प्लग रेंच लेकर आप स्पार्क प्लग को बहुत ही आराम से खोल सकते हैं। स्पार्क प्लग खुल चुका है, तो मैं पेट्रोल डालूंगा। ये देखिए यह है पेट्रोल। पेट्रोल डालूंगा सिलेंडर में। इसके बाद स्पार्क प्लग लगाकर मशीन को स्टार्ट करूंगा। दोस्तों अगर आपके पास ब्रश कटर मशीन है, घास काटने वाला या झाड़ी काटने वाला, धान काटने की मशीन, गेहूं काटने की मशीन, ग्रास कटर, ब्रश कटर, 2 स्टॉक हो या 4 स्टॉक, मशीन में किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है या स्टार्ट होकर रेस हो जाता है, इस पर हमने बहुत सारा वीडियो बनाया है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं और अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।
चॉक ऑन करके सिलेंडर में पेट्रोल डालने पर मशीन स्टार्ट हो गया, बट मशीन अचानक से ऑफ हो गया। चॉक अभी मैं ऑफ कर देता हूं, तो अभी मशीन चॉक में नहीं है। तो चलिए हम मशीन को फिर से स्टार्ट करके देखेंगे। दोस्तों चैन सॉ मशीन रेगुलर स्टार्ट नहीं हो पा रहा है, तो ऐसे में हम सिलेंडर असेंबली को चेक करेंगे। रिंग, पिस्टन और सिलेंडर यह सभी को मैं चेक करूंगा। साइलेंसर साइड से मैं रिंग, पिस्टन और सिलेंडर को चेक करूंगा। 8 नंबर का टी रेंच लेकर मैं 2 नट खोल रहा हूं। ऊपर में 8 नंबर का 2 नट लगा हुआ रहता है, तो आप 8 नंबर का टी रेंच, डाल रेंच या गोटी हैंडल से खोल सकते हैं। साइलेंसर खोलकर बाहर निकालूंगा और चेक करूंगा रिंग, पिस्टन और सिलेंडर। यह तीनों में से कुछ भी डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। साइलेंसर में नीचे की तरफ 2 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। 4 mm का यह एलेंकी बोल्ट है। एक एलेंकी बोल्ट हमने खोल दिया है, तो दूसरा वाला एलेंकी बोल्ट मैं खोल रहा हूं। 4 mm का एलेंकी लेकर आप बहुत ही आसानी से एलेंकी बोल्ट को खोल सकते हैं। देखिए एलेंकी बोल्ट हमने खोल दिया है। चलिए अब मैं साइलेंसर को बाहर निकालूंगा। तो देखिए साइलेंसर को आपको किस तरह से खोलना है। ऊपर का 8 नंबर का नट और नीचे का 2 एलेंकी बोल्ट खोलने के बाद आप साइलेंसर को इस तरह से बाहर निकाल सकते हैं। देखिए साइलेंसर निकल चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। साइलेंसर बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, साइलेंसर में डस्ट लगा हुआ नहीं होना चाहिए। यह साइलेंसर बिल्कुल क्लीन है, जैसा कि आप देख सकते हैं। आपके चैन सॉ मशीन का साइलेंसर जाम है या डस्ट लगा हुआ है, तो आप उसे क्लीन कीजिए, क्लीन होना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं साइलेंसर में एक गास्केट लगता है, तो ये देखिए यह है गास्केट को मैं निकाल रहा हूँ। दोस्तों अगर आपके मशीन में साउंड बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, तो आप इस गास्केट को चेंज कर सकते हैं। अगर आपके चैन सॉ मशीन का साइलेंसर गास्केट डैमेज रहेगा, तो आपके मशीन में साउंड बहुत ही ज़्यादा आएगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ रिंग, पिस्टन और सिलेंडर। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये देखिए यह है पिस्टन, रिंग और सिलेंडर। यह सभी को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं पिस्टन बिल्कुल सही लग रहा है देखने में। पिस्टन में कहीं पर भी स्क्रैच, डैमेज नहीं दिख रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं पिस्टन अप डाउन हो रहा है। पिस्टन में 2 रिंग लगा हुआ है, दोनों रिंग देखने में बिल्कुल सही लग रहा है। दोस्तों साइलेंसर साइड से हमने चेक कर लिया है, रिंग, पिस्टन और सिलेंडर देखने में बिल्कुल सही लग रहा है। बट अब मैं कार्बोरेटर साइड से भी चेक करूंगा, डैमेज हो सकता है। रिंग, पिस्टन एंड सिलेंडर। फिर से हम स्पार्क प्लग को खोलेंगे, स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालेंगे और कार्बोरेटर को खोलेंगे। इसके बाद हम चेक करेंगे रिंग, पिस्टन और सिलेंडर। दोस्तों आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं, नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अभी लिखिए। अगला रिपेयरिंग वीडियो मैं किस मशीन पे बनाऊं, जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे थोड़ा पार्टनरशिप कर सकता हूं? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास मैकेनिक नहीं है। देखिए जरा आसपास ना, किसान मशीन यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फ़ायदा हो सकता है। कार्बोरेटर में लगा हुआ 2 एलेंकी बोल्ट को हमने खोल दिया है। एयर फिल्टर एडेप्टर हमने बाहर निकाल दिया है। तो अब मैं कार्बोरेटर को बाहर निकालूंगा। कार्बोरेटर को बाहर निकालने के लिए आपको 2 पाइप बाहर निकालना होगा। एक पाइप हमने बाहर निकाल दिया है, यह फ्यूल पाइप है, तो फ्यूल पाइप को भी हम आराम से निकालेंगे। ये देखिए फ्यूल पाइप को आपको आराम से निकालना है। एक्सेलेटर का रड यहाँ पर लगा हुआ रहता है, तो एक्सेलेटर रड हम खोल देंगे। एक्सेलेटर रड हमारा खुल चुका है। यहाँ पर हम अच्छी तरह से और डिटेल में चेक करेंगे मैनीफोल्ड ब्रैकेट, कार्बोरेटर गास्केट एंड फ्लैंज। ये सभी को आपको अच्छी तरह से चेक करना है, इनमें से कोई भी डैमेज हो सकता है, तो हम इसे अच्छी तरह से चेक करेंगे। स्मॉल स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम राउंड रिंग को बाहर निकालेंगे। ये देखिए राउंड रिंग बाहर आ चुका है। दोस्तों मैनीफोल्ड में लगा हुआ फ्लैंज को हम आराम से निकालेंगे स्क्रू ड्राइवर की मदद से। देखिए आपको आराम से निकालना है मैनीफोल्ड फ्लैंज को बाहर निकालने के बाद आपको अच्छी तरह से चेक करना है, फ्लैंज डैमेज हो सकता है। ये है फ्लैंज, अगर फ्लैंज डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा दोस्तों, तो आप इसे अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। अगर ये डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। दोस्तों ये है फ्लैंज देख सकते हैं, यह बिल्कुल सही है। यह मशीन का फ्लैंज बिल्कुल सही है, डैमेज नहीं है। आपके मशीन का फ्लैंज कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए और न्यू फ्लैंज लगाइए अपने मशीन में। और ये है दोस्तों कार्बोरेटर गास्केट। तो कार्बोरेटर गास्केट को हम आराम से निकालेंगे और चेक करेंगे। कार्बोरेटर गास्केट डैमेज रहेगा, फटा हुआ रहेगा, टूटा हुआ रहेगा तो मैं इसे चेंज करूँगा। यह देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, बट मैं इसे क्लीन करके अच्छी तरह से चेक करूँगा। कार्बोरेटर गास्केट दोनों तरफ से देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, यह कार्बोरेटर गास्केट डैमेज नहीं है।
आपके मशीन का कार्बोरेटर गास्केट डैमेज है, कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ है तो आप उसे चेंज कीजिए और एक न्यू कार्बोरेटर गास्केट लगाइए अपने मशीन में। मैनीफोल्ड में एक इस तरह से कैप लगा हुआ है यहाँ मशीन में, तो हमने कैप को बाहर निकाल दिया है। मैनीफोल्ड, सिलेंडर, रिंग एंड पिस्टन सभी को चेक करने के लिए हम सिलेंडर को बाहर निकालेंगे खोलकर। 4 mm का एलेंकी लेकर सिलेंडर में लगा हुआ 4 mm का 4 एलेंकी बोल्ट खोलकर हम बाहर निकालेंगे तो सिलेंडर बाहर आ जाएगा। दोस्तों सिलेंडर का जो बोल्ट है एलेंकी बोल्ट वह ढीला है, जैसा कि आप देख सकते हैं। सिलेंडर का एलेंकी बोल्ट लूज है, आराम से खुल गया जैसा कि आपने देखा। सिलेंडर का एलेंकी बोल्ट लूज रहने पर सिलेंडर का जो गास्केट है वो डैमेज हो जाता है। एलेंकी बोल्ट टाइट करने पर टाइट हो रहा है, तो चलिए हम खोल कर चेक करेंगे। सिलेंडर में लगा हुआ एक एलेंकी बोल्ट को हमने खोल दिया है। अब मैं दूसरा वाला एलेंकी बोल्ट को खोलूंगा। दोस्तों दूसरा वाला एलेंकी बोल्ट भी पूरा लूज है, जैसा कि आप देख सकते हैं, आराम से खुल रहा है एलेंकी बोल्ट। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, आपके मशीन का सिलेंडर बोल्ट लूज रहने पर, ढीला रहने पर स्टार्टिंग का प्रॉब्लम होगा। कार्बोरेटर गास्केट, रिंग, पिस्टन और सिलेंडर डैमेज हो सकता है एलेंकी बोल्ट लूज रहने पर। सभी एलेंकी बोल्ट बहुत ही आसानी से खुल रहा है, यह सभी एलेंकी बोल्ट लूज है, ढीला है। इस तरह का प्रॉब्लम होने पर आपका मशीन स्टार्ट हो जाएगा, बट स्टार्ट होकर अचानक से ऑफ हो जाएगा। और अगर रिंग, पिस्टन, सिलेंडर पूरी तरह से डैमेज रहेगा तो आपका मशीन स्टार्ट नहीं होगा। सिलेंडर में आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ आपको दिख रहा है, ऑयल लगा हुआ दिख रहा है। सिलेंडर से हमने 4 एलेंकी बोल्ट खोलकर बाहर निकाल दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यह 4 mm का 4 एलेंकी बोल्ट है। चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको सिलेंडर दिखा देता हूं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर 58 लिखा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं 58 लिखा हुआ है। या 58 सीसी का चैनसॉ मशीन है। साइलेंसर में लगा हुआ गास्केट आप देख सकते हैं पूरी तरह से डैमेज हो गया है, जैसा कि आप क्लियर देख पा रहे हैं। दोस्तों सिलेंडर को बाहर निकालने के बाद हमें अच्छी तरह से चेक करना चाहिए सिलेंडर, पिस्टन और रिंग। तो दोस्तों ये है सिलेंडर। सिलेंडर में आप देख सकते हैं कहीं पर भी स्क्रैच, डैमेज देखने में नहीं लग रहा है। चलिए मैं आपको जूम करके और क्लियर दिखा देता हूं। जब भी आप सिलेंडर को खोलकर बाहर निकालें, आपको अच्छी तरह से चेक करना है। सिलेंडर, पिस्टन और रिंग सभी को अच्छी तरह से चेक करना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कहीं पर भी देखने में डैमेज नहीं लग रहा है। सिलेंडर बिल्कुल सही है, कहीं पर भी स्क्रैच, डैमेज देखने में नहीं लग रहा है। सिलेंडर बिल्कुल सही है यह मशीन का। सिलेंडर का दोनों साइड से आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। आपके मशीन का सिलेंडर में स्क्रैच दिख रहा है, डैमेज लग रहा है, तो आप उसे चेंज कीजिए और एक न्यू सिलेंडर असेंबली आप अपने मशीन में लगाइए। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, आपके मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर डैमेज तभी होता है जब आप मशीन को ओनली पेट्रोल में चलाते हैं। चैनसॉ मशीन 2 स्ट्रोक है। 2 स्ट्रोक मशीन को ओनली पेट्रोल में नहीं चलाना है। पेट्रोल के साथ में टूटी ऑयल मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। 1 लीटर पेट्रोल में 40 ml टूटी ऑयल डालना है और हाफ लीटर पेट्रोल में 20 ml टूटी ऑयल डालना है। देखिए एक साइड से तो हमने अच्छी तरह से चेक कर लिया, अब मैं आपको दूसरे साइड से दिखा रहा हूँ। देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्लियर, बिल्कुल भी डैमेज नहीं लग रहा है देखने में सिलेंडर यह मशीन का बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है सिलेंडर में। पेट्रोल के साथ में टूटी ऑयल मिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए यहाँ पर गास्केट लगा हुआ रहता है, गास्केट पूरी तरह से डैमेज हो गया है, तो मैं गास्केट को चेंज करूँगा और एक न्यू गास्केट लगाऊंगा। ये जो गास्केट लगा हुआ है यहाँ पर देखिए थोड़ा थोड़ा गास्केट लगा हुआ है, इस गास्केट को मैं अच्छी तरह से क्लीन करूँगा। यह गास्केट पूरा क्लीन होना चाहिए, क्लीन करके लगाना है आपको। गास्केट का टुकड़ा अगर इस तरह से लगा हुआ है तो आपको अच्छी तरह से क्लीन करना है, सफाई करना है, सफाई करके लगाना है। रिंग, पिस्टन और सिलेंडर देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, तो आप पेट्रोल से इसे अच्छी तरह से वॉश कीजिए। रिंग, पिस्टन और सिलेंडर फिट करते समय बिल्कुल भी डस्ट नहीं होना चाहिए। देखिए दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पर सिलेंडर गास्केट लगा हुआ रहता है, तो वो गास्केट पूरी तरह से डैमेज हो गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। गास्केट गल कर चूर हो गया है, तो हम एक नया गास्केट लगाएंगे। दोस्तों मैं आपको क्रैंक के बारे में बताना चाहूँगा। क्रैंक आपको अच्छी तरह से साफ़ करना है पेट्रोल से। देखिए इस एरिया में सिलेंडर गास्केट लगा हुआ रहता है, बट वो चूर हो गया है, डैमेज हो गया है, गल गया है। दोस्तों रिंग, पिस्टन और सिलेंडर आप जब भी खोलें आपको चेक करना है क्रैंक शाफ्ट चेक करना बहुत ज़रूरी है, डैमेज हो सकता है, इसलिए आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। क्रैंक शाफ्ट एंड क्रैंक बैरिंग ये सभी को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। ये देखिए दोस्तों ये है पिस्टन में 2 रिंग लगा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देखिए पिस्टन देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, पिस्टन बिल्कुल प्लेन है, पिस्टन कहीं पर भी देखने में डैमेज नहीं लग रहा है, पिस्टन में बिल्कुल भी स्क्रैच नहीं है। अगर यह मशीन का रिंग, पिस्टन या सिलेंडर कुछ भी डैमेज रहता तो मैं कंप्लीट सिलेंडर असेंबली लगाता यह मशीन में, बट इनमें से कुछ भी डैमेज नहीं है।
सिलेंडर का जो गास्केट है वो पूरी तरह से डैमेज हो गया है, तो हम न्यू गास्केट लगाएंगे यह मशीन में। चलिए अब मैं आपको दूसरे साइड से दिखा देता हूं। तो ये देखिए दोस्तों, दूसरे साइड से भी देखने में पिस्टन बिल्कुल सही लग रहा है। दोस्तों अगर आपके मशीन का रिंग, पिस्टन या सिलेंडर इनमें से कुछ भी डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। आप चाहते हैं कि आपके मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर कभी डैमेज ना हो, तो उसके लिए आपको पेट्रोल में 2T ऑयल डालना बहुत ज़रूरी है। पेट्रोल में 2T ऑयल डालना होगा। 1 लीटर पेट्रोल में 40 ml 2T ऑयल मिक्स करना है एंड हाफ लीटर में 20 ml 2T ऑयल मिक्स करना है। देखिए जब भी मैं मशीन को खोलता हूँ ना, बहुत ही बारीकी से और डिटेल में चेक करता हूँ। इस मशीन का आप रिंग, पिस्टन और सिलेंडर देख सकते हैं, बिल्कुल सही है। देखिए दोनों रिंग में से कोई भी रिंग अगर थोड़ा भी टूटा हुआ रहेगा ना तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। इसलिए मैं बारीकी से चेक करता हूँ, एक एक करके एक एक स्पेयर पार्ट्स को सभी को बारीकी से चेक करता हूँ। दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है, इसलिए मैं यह वीडियो को 2 पार्ट में बनाया हूँ। यह पहला पार्ट है। पार्ट 2 वीडियो मैं 2 दिन के बाद अपलोड कर दूंगा। यह वीडियो से आपको अगर कुछ भी सीखने को मिला है तो यह वीडियो को अभी लाइक कीजिए। इसी तरह का आगे और भी वीडियो देखना चाहते हैं आप तो हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों अगला रिपेयरिंग वीडियो आप किस मशीन पे देखना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे लिख कर अभी बताएं।